एक मर्तबा एक बूथ से आवाज आने लगी। वो बोलने लगा कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं है, इनकी तस्दीक मत करना। माज़अल्लाह। जिस घर में ये बूथ था उसका नाम वलीद था। वलीद बहुत खुश हुआ और सब लोगों को अगले दिन इकट्ठा किया और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बुलाया। लेकिन जैसे ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए वैसे ही बूथ से हरकत पैदा हुई और आवाज आई, ए मक्का वालों, ये बात खूब जान लो कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। उनकी हर एक बात सच्ची है। तुम और तुम्हारे बूत झूठे हैं। अगर तुम इन सच्चे रसूल पर ईमान ना लाओगे तो जहन्नम की आग में जाओगे और सच्चे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी इख्तियार कर लो। ये सब सुनकर वलीद ने अपने बूत को जमीन पर फेंक दिया। बाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक जिन आया और कहने लगा, या रसूलुल्लाह, मैं आपका गुलाम जिन हूँ। कल ये काफिर जिन बूत में घुसकर ये सब कह रहा था जिसे मैंने कत्ल कर दिया और आज जो कुछ कहा मैंने ही कहा।